अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद आसिम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिम कंप्यूटर एंड सीसीटीवी कैमरा। फ्रेंड्स, ये एक लैपटॉप है मेरे पास एचपी का, जिसका मॉडल है एचपी का जो मॉडल है HP 255 G4 नोटबुक पीसी। तो फ्रेंड्स, अभी इस लैपटॉप में SSD लगानी है, साथ में एक एडिट ड्राइव लगानी है और रैम चेंज करनी है। ये तीनों काम करने हैं। तो ये कैसे चेंज होते हैं ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो उससे पहले आप मेरे चैनल को आसिम कंप्यूटर एंड सीसीटीवी कैमरा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। फ्रेंड्स, ये मेरे पास SSD है 128 GB की 128 GB गीगाबाइट। तो ये मैं यहाँ पे रख रहा हूँ और साथ में मेरे पास ये कैदी भी है। ये कैदी भी मैं आपको आज लगा के बताऊँगा। डिलीवरी रूम जो कि जहाँ पे लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये इसका डिलीवरी रूम है। यहाँ पर हम कैदी हार्ड ड्राइव को लगाएंगे। कैडी में हार्ड ड्राइव लगाकर जहाँ पे हम इसको लगाएंगे तो सबसे पहले हम बैटरी को रिमूव करेंगे। बैटरी को रिमूव करने के बाद हम 1 बाय 1 इसके स्क्रूज ओपन करेंगे। ये जो स्क्रू है ये डिलीवरी रूम का होता है। तो हम डिलीवरी रूम को बाहर की तरफ खींचेंगे तो ये आसानी के साथ हमारा बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें इस डिलीवरी रूम की जगह कैडी की जो है वो कैडी लगाएंगे और यहाँ इसके अंदर एक हार्ड ड्राइव नॉर्मल लगाएंगे। तो फ्रेंड, 1 बाय 1 हमने इसके सारे पेज ओपन कर लिए हैं। इसके बाद ये इसके नीचे भी स्क्रूज लगे हुए हैं, ये भी हमने ओपन करना है। तो फ्रेंड, उसके बाद हम लैपटॉप को जो बैक साइड का कवर है उसको ओपन करेंगे। तो इसका ये फ्रंट पे ये जो कवर लगा हुआ है हम इसको ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स,
इसका जो बैक साइड का जो कवर है हमने आसानी के साथ रिमूव कर दिया है। ये हार्ड ड्राइव लगी हुई है, ये इसकी रैम लगी हुई है। हम इसकी रैम चेंज करना चाहें या 8 GB की सिर्फ अकेली रैम लगाना चाहें, साफ़ रैम की जो है वो रैम को वॉश करके इसकी सफाई करके बोर्ड की मदरबोर्ड की तो हम आसानी के साथ साफ़ कर सकते हैं, क्लीनिंग कर सकते हैं लैपटॉप की। ये इसका हीट सिंक है, फ़ैन है, फ़ैन भी चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये इसकी हार्ड डिस्क है। तो अब हार्ड डिस्क को ओपन करेंगे, जहाँ पे हम SSD लगाएंगे। अब हम इसके भी स्क्रूज को ओपन करेंगे 1 बाय 1। फिर उसके बाद दूसरा हम ओपन करेंगे इसका स्क्रू। तो फ्रेंड्स अब हम SSD को लगाएंगे। 128 GB की ये SSD है। इसी तरह से ये दूसरा भी हम लगाएंगे। अब हम रिजेक्ट करेंगे इस हार्ड डिस्क का।
फ्रेंड्स हमारी SSD ड्राइव लग गई है। तो अब हम अपनी कैदी की हार्ड ड्राइव को लगाएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम कैदी की जो ड्राइव है, कैदी में ड्राइव लगाकर हम कैदी को यहाँ पर लगाएंगे। तो ये कैदी के पेज हैं, ये ड्राइवर है सिक्योर, और ये हार्ड ड्राइव है। तो ये हार्ड ड्राइव हम फ्रेंड्स हमने ये ड्राइव लगा दी है। अब फ्रेंड्स हार्ड ड्राइव को नीचे बिठाने के लिए यहाँ पे हमें स्क्रू ड्राइव लगाने पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स ये कैदी की ड्राइव भी लगा दी है मैंने। फ्रेंड्स अब यहाँ पे मैं रैम भी लगा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स कैदी की ड्राइव भी लग गई है। तो अब हम इसके बैक कवर को वापस लगाएंगे। फ्रेंड्स ये इसके बैक साइड का कवर बैठ गया है, ठीक है। तो अब हम 1 बाय 1 इसके स्क्रूज लगाएंगे। तो फ्रेंड 1 बाय 1 हम इसके सारे स्क्रू ड्राइवर लगाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे बैटरी को लगाएंगे। उसके बाद हम SSD में विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे। विंडोज 10 की ये फ्लैश ड्राइव है, USB पोर्ट पे हम इसको लगाएंगे। उसके बाद लैपटॉप को ऑन करेंगे। इसका HP का लैपटॉप है। इसका बूट मेन्यू F9 से आता है। सैंडिस्क की फ्लैश ड्राइव है, तो ये फ्लैश ड्राइव पे हमने इंटर करना है। मुझे हमारी विंडोज़ इंस्टॉल होना शुरू हो गई है। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले वॉच कर सकें। क्योंकि लैपटॉप के मॉडल्स जो नए आते हैं उनकी जो इनको ओपन करने का तरीका, इनको या ऑपरेशन का या विंडोज़ बूट का, बायोस का कोई भी इशू होता है तो मैं अपने चैनल पे सबसे पहले उस वीडियो को अपलोड करता हूँ।
तो अब यहाँ पे इस सिस्टम में फ्रेंड 2 हार्ड डिस्क लगी हुई हैं। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं एक 128 GB जो फ्लैश सॉरी SSD है वो मैंने डिलीट करके न्यू क्रिएट इसकी पार्टीशन कर दी है। तो ये नीचे वाली जो हार्ड ड्राइव है इसमें डाटा पड़ा हुआ है, मतलब जो 500 GB की हार्ड ड्राइव है जो कि मैंने कैडी ड्राइव में एज एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के तौर पे लगाई है। तो उसकी 3 पार्टीशन है, एक 58 GB की है, एक 173 और एक 233 GB की है। तो मैं यहाँ से न्यू क्रिएट करूँगा। SSD की जो है वो एक ही मैं पार्टीशन एक ही ड्राइव रखूँगा। उसके बाद $58 GB की हार्ड ड्राइव जो है वो GB की ड्राइव वो मैंने एक बना दी है। तो फ्रेंड्स अब यहाँ से मैं नेक्स्ट कर दूँगा। तो अब लैपटॉप में विंडोज़ इंस्टॉल शुरू होगी है SSD हार्ड ड्राइव में। उम्मीद है आज की वीडियो आपको आज ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल आसिम कंप्यूटर एंड CCTV कैमरा को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर मेरी आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले वॉच कर सकें। तो फ्रेंड मैं इजाज़त चाहूँगा, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। तो फ्रेंड इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह हाफिज़।